नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि कल की वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आज मैं एक न्यू वीडियो लेकर आने वाला हूं जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि लेवल 2 का जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो क्या जाने वाला है। तो फ्रेंड्स, स्क्रीन पे आप सामने देख रहे होंगे मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ लिख रखा है, जो आंसर की आने के बाद में आंसर की आपका आ चुका है। और आंसर की आने के बाद में लगभग सभी चैनल्स पे आपको वीडियोज मिल जाएंगे एक्सपेक्टेड कट ऑफ के। तो उन सभी चैनलों की वीडियोज का एनालिसिस करते हुए, ठीक है, और काफ़ी जो बड़े बड़े हमारे स्टडी के चैनल हैं, ठीक है, उन पे जो पोल हुआ था उनका भी मैंने स्टडी किया। तो उसके बाद में क्या मैं ये कट ऑफ आपके सामने लेकर आया हूँ। तो फ्रेंड्स, वीडियो में अंत तक बने रहना। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की आगे भी वीडियो मिलती रहेंगी। और हाँ, कल लेवल 5 का कट ऑफ हम आपको बताएंगे। कल का जो वीडियो होगा वो लेवल 5 के एक्सपेक्टेड कट ऑफ पे होगा और लगभग सेम यही कट ऑफ जाने वाला है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो सकता है, ठीक है। तो ये जो कट ऑफ मैंने बनाया है, इसमें मैंने 3 जोन रखे हैं, जैसा कि 3 जोन हैं ही, ठीक है। एक तो हाई लेवल का जोन है, फिर मीडियम लेवल का जोन है और एक इजी लेवल का जोन है। तो हाई लेवल जोन में क्या कट ऑफ जाने वाला है और मीडियम में क्या जाने वाला है, इजी में क्या जाने वाला है, एक तरफ से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम हाई लेवल का जो जोन है उसकी अगर बात करें लेवल 2 की, ठीक है। लेवल 2 में अगर बात करें जनरल कैटेगरी की, ठीक है, तो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ है वो आपका जाने वाला है 73 टू 77। अगर 73 से 77 नंबर के बीच में या 73 या 77 नंबर आपका आ रहा है NTPC CBT 2 लेवल 2 में, तो आप यहाँ पर टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि लेवल 2 की लगभग सभी पोस्ट पे क्या है, आपका टाइपिंग है, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो OBC की अगर बात करें तो OBC में अगर आप आते हैं और अगर आपका मार्क्स 68 से 72 के बीच में है तो आप टाइपिंग शुरू कर दीजिए, ठीक है। आपका लगभग 100% चांस है होने का। EWS की बात करें हाई लेवल जोन में तो 65 से 70 आपका कट ऑफ जाने वाला है। और SC की अगर बात करें तो यहाँ पर आपको 62 से 65 नंबर कट ऑफ जाने वाला है। और ST की अगर बात करें तो 56 से 62 नंबर कट ऑफ जाने वाला है। अब ये आप कैसे पहचानेंगे कि मेरा जो जोन है वो हाई लेवल जोन, हाई जोन है या मीडियम जोन है या इजी जोन है? तो इसके लिए मैं आपको साइड में एक फोटो दे रहा हूँ, यहाँ से आप देख सकते हैं, ओके। या फिर आप जाएंगे, सर्च करेंगे गूगल पे हाई जोन और लो जोन, इजी जोन और मीडियम जोन, तो वहाँ पर भी आप देख सकते हैं, ओके। चलिए आगे बढ़ते हैं। मीडियम जोन की अगर बात करें, मीडियम जोन में अगर आप जनरल कैटेगरी में हैं, ठीक है, तो यहाँ पर 70 से 74 आपका मार्क्स जाने वाला है, कुछ कम हो जा रहा है, 70 से 74 कट ऑफ जाने वाला है। और OBC की अगर बात करें तो यहाँ पर 65 से 68 नंबर कट ऑफ जाने वाला है। नेक्स्ट जो हमारा EWS की अगर बात करें तो 62 से 65 या 66 नंबर कट ऑफ जाने वाला है। अगर SC की बात करें यहाँ पर तो यहाँ पर 55 से 60 नंबर आपका कट ऑफ जाने वाला है। और ST की अगर बात करें तो 51 से 54 नंबर आपका कट ऑफ जाने वाला है। तो ये मीडियम जोन का कट ऑफ था जो हमने आपको यहाँ पर बताया है। ये लेवल 2 का कट ऑफ बताया जा रहा है आपको, और लेवल 5 का कट ऑफ कल की वीडियो में मॉर्निंग में आपको अपलोड किया जाएगा, या फिर इवनिंग में हो जाए, हो सकता है, या फिर उसके बाद भी आपको अपडेट मिल जाएगा, ओके। अब हम नेक्स्ट जो लेवल है जोन का वो है इजी जोन। तो इजी जोन की अगर बात करें तो इजी जोन में आपके बहुत सारे जोन आते हैं, जैसे कि दक्षिण भारत के कुछ जोन हो गए, जम्मू कश्मीर हो गया, चेन्नई हो गया, ठीक है, ये सारे, बेंगलोर, ये सारे जो जोन हैं ये इजी जोन में आते हैं। तो यहाँ पर हम जनरल कैटेगरी की अगर बात करें तो जनरल कैटेगरी का जो कट ऑफ जाने वाला है वो 65 से 70 जाने वाला है। 65 से 70 प्लस नहीं होने वाला, यहाँ पे 70 से माइनस में ही जाएगा, 70 से कम अंदर ही जाएगा कट ऑफ, प्लस नहीं होने वाला इसी जोन में। नेक्स्ट OBC की अगर बात करें तो 62 से 67 नंबर आपका कट ऑफ जाने वाला है। और EWS की अगर बात करें,
तो 55 से 60 नंबर कट ऑफ जाएगा आपका, 55 से 60 नंबर के बीच। और एससी कैटेगरी में बात करें तो 52 से और 56 के बीच में अगर आपका मार्क्स आ रहा है तो समझिए आप टाइपिंग शुरू कर दीजिए, टाइपिंग के लिए एलिजिबल हैं। एफटी की बात करें तो 48 से 52 नंबर आपका कट ऑफ जाने वाला है। तो ये था लेवल 2 का कट ऑफ, ये लेवल 2 का कट ऑफ था। और लेवल 5 का कट ऑफ नेक्स्ट वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, साथ ही वीडियो को जरूर शेयर करें अपने दोस्तों को, मित्रों को। चलिए अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।